शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरी मदद की। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरी मदद फरमाई। मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके मैं बेशुमार बार शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरी मदद फरमाई और इस पेट्रोल जनरेटर को जो 1 kV का है, इसको मैंने खुद अपने हाथों से
रिपेयर किया और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इसको स्टार्ट करके आपको दिखाया। मैं आप दोस्तों से पुरजोर अपील करता हूँ कि मेरी वीडियो को देखकर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक शेयर करने से मेरा मज़ीद हौसला बढ़ेगा और मेरे जैसे तमाम डिसेबल, हैंडीकैप, स्पेशल पर्सन लोग, उनके लिए भी ये एक हौसला अफजा बात होगी और उनको भी आगे बढ़ने का मज़ीद जज्बा, हौसला मिलेगा। मैं आप सब दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये मूवी देखी और आपने लाइक शेयर करनी है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, इंसानियत के नाते आसपास के रहने वालों का, ख़ास तौर पे स्पेशल पर्सन लोगों का, हैंडीकैप का ख्याल करें, क्योंकि हम भी कुछ करना चाहते हैं अपने पाकिस्तान के लिए, अपनी कौम के लिए, इंसानियत के लिए। हमें भी जज्बात और एहसासात हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब का निगहबान, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका भी निगहबान हो और हम सब का निगहबान हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। शुक्रिया।